हेलो एवरीवन अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रिजवाना वाइब्स तो जी कैसे हैं आप सब लोग मैं उम्मीद करती हूँ सब लोग खुश और आबाद होंगे अच्छा तो जी आज मैं आपके लिए क्या ये बनाकर लाई हूँ ये क्या क्या आप देख रहे हैं आप थोड़ा देखकर परेशान तो हो गए होंगे तो व्यूवर्स परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है ये तीन ऑयल्स अपने पास बनाकर जरूर रखें ये तीन ऑयल्स बनाकर जो है अपने पास एनी हाउ आपने रखने हैं ये आपके किस किस काम आने वाले हैं और इसमें क्या क्या एड है और किस लिए ये मैंने बनाए हैं और आप लोगों को मैं क्यों सजेशन कर रही हूँ कि ये चीजें बना कर रखें और कहाँ पर आपने इस्तेमाल करनी है तो एनी बातों को करते हैं साइड पे अब करते हैं काम की बात सबसे पहले ये जो मैंने ऑयल बनाया है इसमें आप देख रहे होंगे अच्छे से कि भाई इसमें क्या क्या ऐड है तो इसमें प्याज अदरक और लहसुन ऐड है और ये जो है खोपरे का तेल फुल आप देख रहे हैं कि भरा हुआ है और सेकंड जो है ये मैंने बनाया है स्किन के लिए मतलब कि फुल बॉडी के लिए सीरम और थर्ड ये जो ये आपको ऑयल नजर आ रहा है ये बन रहा है गंजबन के लिए जिसके भी बाल जो जहां से भी उड़ चुके हैं तो ये रेमेडी उनके ऊपर बहुत ज्यादा काम करेगी तो भाई ये कैसे बनते हैं कितनी कितनी क्वांटिटी है और किस हिसाब से ये आपको इस्तेमाल करनी है सारा कुछ इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी सबसे पहले बात करेंगे कि लौंग का ऑयल कैसे बनता है तो भाई सरसों का ऑयल आप ले, ले लें आपको जितना भी चाहिए आप उतना बना कर रखें उसमें थोड़े से भी जो है वो लॉन्ग ऐड कर दें इनफ है वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिट्स है सेकंड ये जो है ये मैंने हेयर ग्रोथ के लिए बनाया है हेयर स्ट्रॉन्ग के लिए बनाया है थर्ड सीरम जो ये मैंने बनाया है ये है मलाठी का सीरम ये तो आपको पता ही होगा ये बहुत ही इफेक्टिव एफेक्टि, है और आपको पता है कि खोपरे के तेल में कितनी ज़्यादा आदत है और जो है एक ही ये वाद ऑयल है जो अब हमारी स्किन में अंदर एब्जॉर्ब होता है हमारी स्किन में अंदर जो है बेनिट्रेट होता है अच्छे से क्लीन करता है स्किन को और कोई भी ऑयल जो है अंदर हमारी स्किन की जो है वो लेयर में नहीं जाता सारे के सारे ऊपर सरफेस पे काम कर रहे होते हैं तो भाई ये नॉलेज आपको कैसी लग तो व्यूवर्स जैसे कि मैंने आपके साथ कुछ बातें शेयर कर दी है अब सारा कुछ इन तीनों ऑयल्स का मैं आपको बताऊंगी वैसे तो एक ही वीडियो एक ऑयल पे बनती है लेकिन मैं आपको इसमें पूरा पैकेज दे रही हूँ इस वीडियो में आपको तीन तीन ऑयल बनाना सिखा रही हूँ सबसे पहले बात करते हैं ये जो है वो लौंग का ऑयल ये कैसे बनता है ये इस तरह से बनता है कि इसको आपने क्या करना है इसमें जितना भी आपको चाहिए हो आप उसमें जितने भी आपको चाहिए हो आप उसमें लौंग ऐड कर दे मतलब कि दस दानों से ऊपर हो तो सही है क्योंकि जितना भी हम इसमें ये ऐड करेंगे उतना ही हमारे जो है वो स्केल स्केल ये सही होगा गंजपन होता क्यों है गंजपन तकरीबन लोगों के जेनेटिक में होता है उम्र की वजह से होता है स्ट्रेस ज्यादा लेने से होता है अच्छे से सफाई स्केल्स की नहीं होने से भी होता है पर नींद ना करने से भी होता है और जो है वो एजिंग के हिसाब से भी होता है कि भाई इसकी एज बढ़ गई है तो जाहिर सी बात है उससे भी होता है अंदरूनी जो है निज़ाम अपना जो है वो बॉडी का डिस्टर्ब होता है तो उससे भी बाल बहुत ज्यादा झड़ते हैं और नींद ना करने से भी होता है और जो है वो ज्यादा इन्ज़ाइटी डिप्रेशन जो है वो उसके उसके साथ भी ये मसले होते हैं अच्छे से ऑयलिंग ना करने से भी होते हैं तो बहुत ज़्यादा इसके रीज़न है तो अभी मैं आपको सिर्फ़ जस्ट जो है वो चीप मतलब के सस्ता सा एक ऑयल बनाना सिखा रही हूँ जो कि आपके जो है वो गंज पर को ख़त्म करेगा इस लौंग के ऑयल को आपने रात को जो है भिगो कर रख देना है सुबह जो जो है इसको हल्का सा हल्की सी आँच पर इसको तड़का लगाना है ताकि इसके जो है लौंग के सारे के सारे बेनिफिट्स ऑयल में आ जाए और लॉन्ग बहुत तेज़ है हमारे बालों के लिए बहुत ही मुफीद है तो इसका सिंपल ये ही रीजन मतलब के बनने का तरीका है जिन मेरे बहनों के भाइयों के सर के बाल उड़ चुके हैं तो भाई उसके लिए ये बेस्ट है वो ये इस्तेमाल करके देखें और मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि कैसे आपको जो है वो ये फ़र्क दे रहा है इसको आप डेली जो है वो यूज़ कर सकते हैं रात को सोने से पहले सुबह आपने अच्छे से किसी माइल्ड शैम्पू शैम्पू के साथ इसको निकाल देना है अब सेकेंड ऑयल के पास चलिए ये है जी मलाइठी का सीरम इसको फुली हमने बनाना है किसके साथ ये है जो है वो खोपरे का ऑयल है खोपरे के ऑयल में ही बनाना है कोई और ऑयल हमें इस्तेमाल नहीं करना इसमें जस्ट खोपरे का तेल जाएगा और इसको जो है आपको सिंपल पता है किस तरह बनता है इसको जो आपने मलाईठी जितनी भी ज़्यादा डालनी हो तो आप उसमें ऐड कर सकते हो तीन चार लकड़ी डालनी है तो वो भी डाल दें क्योंकि इसका जैसे ही अर्घ निकलेगा वो हमारी बॉडी के लिए एक बहुत ही अच्छा सा मतलब के एक फैशन नुमा एक चीज़ बन जाती है हमारे जो है वो बहुत ज़्यादा मसले हल हो जाते हैं आप पूरी बॉडी पर इसको इस्तेमाल करें बाजुओं पर टांगों पर जो है पूरी बॉडी पर आप इसको मसाज कर सकती हैं इससे आपको रिलीफ़ भी मिलेगा क्योंकि इसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ ऐसी भी हैं जो आपकी थकन भी उतार सकती हैं तो भाई ये आपके लिए बहुत ही मुफीद है सीरम पूरी बॉडी के लिए फेस के लिए तो बहुत ही चार चांद लगा देता है लेकिन आपने अपने हाथों के पाँव के जो है वो अच्छे से नकल्स भी इसको रिमूव करते हैं जो मेक ब्लैक हो जाते हैं हाथों के तो उनके भी ये सफाया करता है और आपके जो है भी मसले होते हैं झुरिया रिंकल जो भी मसले होते हैं सारे के सारे ये जो है वो खत्म करेगा ये ऑयल आपने बनाकर फुल बॉडी पर इस्तेमाल करना है अच्छे से और जो है मैंने इसी बहुत ज्यादा बनाया है ताकि मैं अपनी बॉडी के हिसाब से भी बनाया है बच्चों पर भी आप ऑयलिंग कर सकती है बच्चे जो है छोटे उनके भी कलर फेयर हो जाएंगे और बेस्ट है ये आप अपने पास बनाकर जरूर रखे इससे आपके बहुत ज्यादा जादा जो है मसले हल हो जाएंगे एजिंग साइंस आप जो है होते हैं उम्र बढ़ना होता है तो वो भी आपके जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो मसला हल हो जाएगा आपके जो है वो रिंकल ख़त्म होंगे आप क्या करें कि डार्क सर्कल के जगह पर भी आप इसको अप्लाई कर सकती हैं आप अपने हाथों पर भी इसको अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं पाँव पर अप्लाई कर सकते हैं पाँव के तलवे के नीचे जो है आपको डेली इससे मालिश करनी होगी तभी भी आपको जो है इससे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा आपकी जो थकन ख़त्म होगी अब थर्ड जो है हमारा ऑयल उसके पास अच्छा तो जी भाई इस तीसरे ऑयल में क्या क्या ऐड है ये आप देख सकते हैं इसमें ऐड है प्याज अदरक और लहसुन ये हमारी बालों की ग्रोथ के लिए एक बेस्ट बेस्ट सीरम है आप इसको सीरम कह लें या फिर आप उसको ऑयल का नाम दे दें तो इसको क्या करना है हल्के से आपको आँच पर पका लेना है हल्का जो है वो गोल्डन ब्राउन करके इसको छान कर अपने पास महफूज कर देना है फिर उसको आपने इस्तेमाल करना है ये आपके बाल इस्ट्रॉग करेगा सिल्की करेगा शाइनी करेगा और आपके बाल झड़ना खत्म करेगा लौंग का ऑयल और सीरम और ये प्याज का ऑयल ये तीन ऑयल आप बनाकर अपने पास ज़रूर रखें और इसको इस्तेमाल करें और इस्तेमाल करके मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मैं आपकी जो है वो हर मुश्किल का हल लाती हूँ आपके हर जो है वो स्किन के रिलेटेड हो गए आपके बालों के रिलेटेड हो गए जो भी मसले होते हैं मैं सारे के सारे आपके साथ शेयर करती हूँ तो ये वाली वीडियो अगर आपको जरा सी भी अच्छी लगी हो तो मुझे काइंडली एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो मिले जी और वीडियो में तब तक, तक के लिए अल्लाह हाफिज़